मेरा नाम फातिमा है। आज हम बनाने वाले हैं करेले के कबाब। करेले के कबाब बनाने के लिए क्या क्या चाहिए चलिए देखते हैं। एक बारीक करेले ले रही हूँ मैं यहाँ। उसके लिए 1 स्पून गेहूं का पाउडर या आटा, उसके लिए 2 स्पून चावल का पाउडर या आटा, 4 स्पून कच्ची दाल का आटा या भजी का पाउडर। हमें उसके लिए चाहिए गरम मसाला पाउडर, उसके लिए चाहिए चिकन मसाला पाउडर और धनिया पाउडर। आप चाहे तो धनिया भी डाल सकती हैं। और 1 स्पून लाल मिर्च का पाउडर, टेस्ट अनुसार नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट, अजवाइन थोड़ी सी, आप जितनी चाहे उतनी ज़्यादा डाल सकती है, और थोड़े से जीरा। मैं इसमें तवे के ऊपर करेले डालकर भूने तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए। हमें बीच बीच में ऐसे दबाते रहना चाहिए। वो काले होने तक हमें ऐसे दबाना चाहिए, क्योंकि वो जल्दी से गर्म नहीं होते। ये भून चुके हैं, देखिए ऐसे दबा दबा कर भूनना चाहिए हमें। अब हम इसे एक बाउल में काट लेंगे। अब हमने इसमें एक डाल लिया है। अब हम एक एक कर इसके अंदर सारा सामान डाल लेंगे। पहले हम कच्ची दाल का पाउडर डाल लेंगे, और पाउडर डाल लेंगे। नेक्स्ट हम चावल का पाउडर डालेंगे, और उसके बाद हम गरम मसाला, चिकन पाउडर और धनिया पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो धनिया भी डाल सकती है। अब हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आप जितना चाहे उतना डाल सकती है। और हम अजवाइन और जीरा डालेंगे, और अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक। अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके पानी डालने से उससे पहले हम थोड़ा सा आपको गरम तेल ही डालना होगा। गरम तेल डालने के बाद क्रिस्पी हो सकते हैं ये। अब धीरे धीरे से ऐसे पानी डालकर गलाना चाहिए। देखिए ऐसे ऐसे होना चाहिए। आप चिकन पाउडर ज़्यादा डालने पर ही अच्छा दिखेगा, अच्छा टेस्ट आएगा और रेड कलर हो जाएगा, क्रिस्पी भी होगा। अब इसे हम ऐसे गलाकर 5 मिनट के लिए भीगने रख देंगे। तब तक हमने गरम करने के लिए रख दिया छोटी सी कढ़ाई में। आप जितना चाहे तेल में तल सकते हैं, ज़्यादा क्रिस्पी हो सकते हैं तो होना चाहिए। तो हमने स्टोव को मीडियम साइज में रख दिया है। अब ये तेल गरम हो रहा है, तब तक हम ये भीगने तक हम इसे तेल को गरम कर लेंगे। चलिए अब ये 5 मिनट हो गए हैं। अब हम इसे तल रहे हैं। देखिए तेल गरम हो चुका है। इसे डाल लेना है हमें। तरीके से करारे करारे भून लेना है या तल लेना है। प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक शेयर कीजिए, प्लीज आपसे विनती है। देखिए हमने बना लिए हैं, कितने करारे करारे हो गए हैं। ऐसे ही आप घर में बना सकती है। चलिए हम घर मेरी बहन को चखाते हैं। चलिए टेस्ट कराते हैं। क्या तुम लो। सुपर। जो अब हमने करेले के कबाब बनाए थे, आप अपने टेस्ट कर हमें हमारे कमेंट्स में बताना कि कैसे बने, और आपको जो चाहिए वो लिखकर बताइए, वो हम बनाकर दिखाएंगे। बाय गाइस।